हाँ जी स्टूडेंट्स, आपां नेचर और करैक्टरिस्टिक्स पढ़ रहे सी बिजनेस एनवायरनमेंट दे। इहदे आपां 2 पॉइंट्स पहलां डिस्कस कर लए सी। थर्ड देखो, इंटरडिपेंडेंस। इंटरडिपेंडेंस हुंदा एक दूजे ते निर्भर होना। देयर इज़ अ क्लोज रिलेशनशिप बिटवीन वेरीअस फैक्टर्स एंड फोर्सिस ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट। जिन्ने भी बिजनेस नूं प्रभावित करने वाले फैक्टर ते फोर्सिस ने, इन्हां दा आपस दे विच बहुत क्लोज रिलेशनशिप है। दैट्स वाई दीज हैव क्लोज इंटरडिपेंडेंस एज वैल। इसे कारण करके ये फैक्टर ते फोर्सिस ने एक दूजे के उपर निर्भर करते हैं। ठीक है, हुण इहदे विच एग्जाम्पल देखो, मैनी चेंजिस टेक प्लेस इन इकनॉमिक पॉलिसी वैन द गवर्नमेंट ऑफ अ पर्टिकुलर पोलीटिकल पार्टी हैविंग अ स्पैसीफिक आइडियोलॉजी कम्स टू पावर। हुण जिवें मान लो कोई नवीं जिवें गवर्नमेंट आ जाए, जिवें 2014 दे विच जिहड़ी बीजेपी गवर्नमेंट आई है, इन्हां दी जिहड़ी इकोनॉमी के प्रति जिहड़ी पॉलिसी आ जां इन्हां दी आइडियोलॉजी आ, वो बिल्कुल डिफरेंट सी पिछली गवर्नमेंट नालों। ठीक है, सो इहदे नाल भी कहने साडे बिजनेस के उपर बहुत ज़्यादा प्रभाव पैंदा। इट मीनस दैट देयर इज़ इंटरडिपेंडेंस बिटवीन पोलीटिकल एंड इकनॉमिक चेंजिस। तो इत्थे असीं कह सकते हैं भी जिहड़े पोलीटिकल ते इकनॉमिक फैक्टर आ, दोने एक दूजे के उपर निर्भर करते हैं। मतलब राजनीति चेंज हुई, उहदे नाल साडी देश की इकोनॉमी भी चेंज होगी। अगे है डायनेमिक बाय नेचर। डायनेमिक का मतलब जिहड़ी चीज़ चेंज हो सकती है। बिजनेस एनवायरनमेंट इज़ डायनेमिक बाय नेचर, इट कीप्स ऑन चेंजिंग रेगुलरली। बिजनेस एनवायरनमेंट हमेशा बदलता रहता है। फॉर एग्जाम्पल टैक्नीक्स ऑफ प्रोडक्शन, मतलब प्रोडक्शन करने का कोई नवा तरीका आ जाए। टैक्स पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट द्वारा जी टैक्स की पॉलिसी वो बदल दी जाए। इकनॉमिक पॉलिसी या इकोनॉमी नाल संबंधित पॉलिसी बदल जाए, जिवें फिजिकल पॉलिसी, मोनेटरी पॉलिसी। ठीक है, सो विच आर एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट कीप ऑन चेंजिंग। सो इसका मतलब की है, बिजनेस एनवायरनमेंट हमेशा बदलता रहता। नैक्सट पॉइंट है अनसरटेनिटी। अनसरटेन मतलब होंदा जिहड़ी चीज़ अनिश्चित होवे। Another feature of business environment is that there is uncertainty in it. It is very difficult to predict the future events related to it. कहते जी एक होर फीचर है बिजनेस एनवायरनमेंट दी है, वो है अनसरटेनिटी। मतलब बिजनेस एनवायरनमेंट हमेशा की हुंदा रहिंदा वा, बदलदा रहिंदा। बहुत मुश्किल आ भी असीं नूं बिल्कुल एग्जैक्ट प्रिडिक्ट कर पाइए। फॉर एग्जाम्पल इट इज़ नॉट पॉसीबल टू प्रिडिक्ट विद सर्टेनिटी वट द कंज्यूमर प्रैफरेंस इन फ्यूचर विल बी। कहते ये बहुत मुश्किल आ प्रिडिक्ट करना कि भविख दे विच जिहड़े साडे कंज्यूमर आ, इन्हां दी की प्रैफरेंस होगी, मतलब किहड़े प्रोडक्ट नूं ये ज़्यादा पसंद करनगे। नैक्सट है कॉम्पलीकेटेड। कॉम्पलीकेटेड का मतलब होंदा बहुत मुश्किल या डिफिकल्ट। बिजनेस एनवायरनमेंट इज़ अ ब्लैंड ऑफ सैवरल डिस्टिंक्ट फैक्टर्स एंड फोर्सिस। बिजनेस एनवायरनमेंट की है, बहुत ज़्यादा फैक्टर्स ते फोर्सिस का अलग तो एक मिक्सचर बनया हुआ है। ऑल दीज फैक्टर्स एंड फोर्सिस आर इंटरडिपेंडेंट, एक दूजे के उपर फैक्टर ते फोर्सिस निर्भर होंदे आ। डायनेमिक एंड अनसरटेन मतलब हमेशा बदलते रहंदे आ ते अनिश्चित होंदे आ। हैंस बिजनेस एनवायरनमेंट इज़ हाईली कॉम्पलीकेटेड कॉन्सैप्ट। इस तरीके करके असीं कह सकते हैं कि बिजनेस एनवायरनमेंट एक कॉम्पलीकेटेड कंसैप्ट है। अगे है रिलेटिविटी। बिजनेस एनवायरनमेंट हैज़ द क्वालिटी ऑफ रिलेटिविटी, इट डिफर्स फ्रॉम टाइम टू टाइम। जिहड़ा बिजनेस एनवायरनमेंट है, इहदे विच ये समय तो समय दे चेंज होंदा रहिंदा। मतलब फ्रॉम कंट्री टू कंट्री और ईवन फ्रॉम रीजन टू रीजन, मतलब एक इलाके तो दूजे इलाके दे विच, किसी एक देश दे विच भी बदलदा रहिंदा। फॉर एग्जाम्पल देयर इज़ अ लॉट ऑफ डिफरेंस इन बिजनेस एनवायरनमेंट इन इंडिया एंड चाइना। इंडिया का बिजनेस एनवायरनमेंट तो चाइना का बिजनेस एनवायरनमेंट, इन्हां च बहुत फर्क आ। लाइकवाइज देयर इज़ अ लॉट ऑफ डिफरेंस इन प्री 1991 एंड पोस्ट 1991 इकनॉमिक एनवायरनमेंट ऑफ इंडिया। इस तरीके नाल 1991 तो पहला एंड 1991 तो बाद जिहड़ा इकनॉमिक एनवायरनमेंट है इंडिया का, वो बहुत बदल गया। हुण 1991 दे विच इकनॉमिक पॉलिसीज़ चेंज होईयां सी। ये आपां फरदर इसे चैप्टर दे विच पॉलिसीज़ बारे पढ़ांगे भी की चेंजिस आईयां सी 1991 दे विच। ठीक है, नेक्स्ट है द लास्ट पॉइंट चैलेंजेस एज वेल एज अपॉर्चुनिटीज़। अनदर फीचर ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट इज़ दैट इट पोजेज चैलेंजेस एज वेल एज इट क्रिएट अपॉर्चुनिटीज़ फॉर बिजनेस एंटरप्राइज। अगले जिहड़ा फीचर है बिजनेस एनवायरनमेंट का, वो है कि ये बहुत सारे चैलेंज भी क्रिएट होंगे आ किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के सामने, तो बहुत सारिया उन्होंने अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलदियां ने।
ਦੋਜ਼ ਬਿਜ਼ਨਸ ਐਂਟਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਸ ਵਿੱਚ ਫੇਸ ਥੀਸ ਚੈਲੰਜਸ ਵਿਦ ਵਿਜ਼ਡਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਕਿੱਲ ਜਾਂ ਵਾਈਜ਼ਨੈਸ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਵਾਈਜ਼ਲੀ ਇਹਨਾਂ ਚੈਲੰਜਸ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਫੇਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਐਕਸਪਲੋਇਟ ਦ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਜਨਰੇਟਡ ਬਿਕਮ ਸਕਸੈਸਫੁਲ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਰਤ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਹ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਬਟ ਦੋਜ਼ ਐਂਟਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਸ ਵਿੱਚ ਫੇਲ ਇਨ ਡੂਇੰਗ ਸੋ ਫੇਸ ਆ ਲੋਟ ਆਫ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਠੀਕ ਆ, ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਜਸਟ ਕਨਕਲੂਜਨ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਉੱਪਰਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੀਚਰਸ ਨੇ ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਕੀ ਆ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਕੰਪਲੀਕੇਟਡ ਆ, ਡਾਇਨਾਮਿਕ ਆ, ਅਨਸਰਟੇਨ ਆ, ਰਿਲੇਟਿਵ ਆ, ਐਂਡ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੈਲੰਜਸ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਐਂਟਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖਣੇ ਪੈਂਦੇ ਜਾਂ ਫੇਸ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਇਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਦੀ।